नमस्कार दोस्तों, आप लोग का मेरे चैनल ट्रेंडी टेक टिप्स चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को लैन केबल किस तरह तैयार करते हैं इसकी जानकारी दूंगा। दोस्तों लैन केबल को बनाने के लिए जनरली हमें एक कैट 6 केबल लैन केबल की ज़रूरत पड़ती है, प्लस दोनों साइड में एंड में लगाने के लिए हमारे पास RJ45 कनेक्टर होनी चाहिए। ये RJ45 कनेक्टर है दोस्तों। इस कनेक्टर को हम वायर के बोथ एंड में लगाते हैं। देख पा रहे होंगे वायर के एंड में लगी हुई है। दोस्तों इस केबल को बनाने के लिए जिस टूल की ज़रूरत पड़ती है उसे मैंने अमेज़न से मंगाया है। अमेज़न से मैंने फिडेस कंपनी की टूल किट मंगाई है। ये मुझे 675 रुपये की पड़ी है। दोस्तों इस बॉक्स में आप देख सकते हैं एक क्रिम्पिंग टूल है। इसी से हम RJ45 कनेक्टर को प्रेस करने से क्रिम्प हो जाएगी, प्रेस हो जाएगी केबल और पैच कोड तैयार हो जाती है हमारी। दोस्तों क्रिम्पिंग टूल के साथ हमें पंच करने के लिए और इंस्ट्रूमेंट भी मिलती है। जनरली इसका हम इस्तेमाल करते हैं स्विच बोर्ड बनाने के लिए। लैन केबल की जो हम स्विच बोर्ड बनाए रखते हैं, स्विच बोर्ड में जब हम पैच करने की ज़रूरत पड़ती है तो उसे प्रेस करने के लिए हमें इसका इस्तेमाल करना पड़ता है। जैसे हमारे घर में इलेक्ट्रिक की स्विच बोर्ड होती है उसी तरह की हम लैन का भी स्विच बोर्ड बनाते हैं। उस स्विच बोर्ड में इस्तेमाल करने के लिए हमें इस इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ती है। किसी बिल्डिंग में अगर कोई लाइन डिस्टर्ब दे रही है तो उस लाइन को किस तरह हम चेक कर सकते हैं, उसके लिए टेस्टर मिलती है जो कि इस बॉक्स में आई है। तो इसके बारे में भी मैं वीडियो में बताऊंगा आगे चल के। तो 645 रुपीज़ में आपको RJ45 के 100 पीसेस मिल जाती है, साथ में टेस्टर मिल जाती है, केबल टेस्टर किट मिल जाती है और साथ में क्रिम्पिंग टूल मिल जाती है। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक ज़रूर से ज़रूर करें, साथ में सब्सक्राइब भी कर दें ताकि आगे से आने वाली मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल सके। तो दोस्तों वीडियो को बिना देरी किए हुए चलिए शुरू करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। मैं आप लोग के सामने लैन केबल के क्रिम्पिंग टूल जिसे मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया है इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा। इसे मैंने ऑलरेडी अनबॉक्सिंग करके देखा था डिलीवरी लेते समय, तो इसलिए सील मैंने ओपन कर लिया था ऊपर का, और ऊपर के देखते हैं क्या है। देखिए तो इस तरह की बॉक्स है। इसे मैंने 625 रुपीज़ में अमेज़न से परचेज़ किया। फिडेस कंपनी की है। तो इसमें वैसे सील नहीं थी, ओपन ही है, कहीं कोई टेप वगैरह नहीं है। तो देखिए कर बॉक्स ओपन होने से इस तरह की पैकिंग आई है। तो पैकिंग के बाद ये है मेन क्रिम्पिंग टूल और ये केबल पंच करने के लिए इसमें क्रिम्पिंग टूल आई है। क्रिम्पिंग टूल के बाद एक वारंटी कार्ड है, कितने 6 मंथ्स मैन्युफैक्चर वारंटी है इसमें, तो 6 मंथ्स की वारंटी है। तो चलिए इसको भी रखते हैं साइड में। वारंटी कार्ड हो गई, क्रिम्पिंग टूल हो गई, और देखिए लैन केबल की टेस्टिंग मशीन है। इसके ज़रिए हम टेस्ट कर सकते हैं। इसे लैन केबल, इथरनेट केबल या कैट 6 केबल बोलते हैं, उसकी टेस्टिंग हम इससे कर सकते हैं। देखिए इसमें कुछ साउंड आ रही है और इसमें क्या है पता नहीं है, तो इसको तो हम चेक करेंगे लैन केबल लगा के, तो पता चलेगी कि क्यों हो रही है साउंड। इसी में ही प्रॉब्लम है। RJ11 और RJ45 दो टाइप के कनेक्टर केबल इसमें टेस्ट हो जाएगी। बैटरी लगी आती है कि नहीं देखते हैं। देखिए इसमें बैटरी भी लगी हुई है ऑलरेडी। चलिए इस टेस्टिंग और इसके साथ है देखिए RJ45 कनेक्टर है। इसमें RJ45 कनेक्टर बस बॉक्स में और कुछ नहीं है। तो इथरनेट केबल हो गया। एक बिल है 625 रुपीज़ की, उसमें इतना कुछ मिल गया। तो इस बॉक्स को करते हैं साइड।
अब मैं आपको इथरनेट RJ45 कनेक्टर किस तरह की वो दिखा देता हूँ। 100 पीस की RJ45 कनेक्टर देख पा रहे हैं किस तरह की है। इसमें 8 वायर होती है कैट 6 केबल में। 6 वायर इसमें घुसाएंगे और फेस क्रिम्पिंग टूल की मदद से हम उसे क्रिम्प कर देंगे, पंच कर देंगे तो हमारी केबल लैन केबल रेडी हो जाएगी इथरनेट केबल। तो क्रिम्पिंग टूल को ओपन करते हैं। ऐसे ही आनी है, देखिए इस तरह की सील्ड है। इस RJ45 सॉकेट को RJ45 सॉकेट बोलते हैं। इसके अंदर तार प्लग होगी, तो इसे हमें इस साइड से इधर पंच करने के लिए, देखिए इसका पंच करने के लिए धार बने हुए हैं। 8 केबल को पंच कर दे, ऐसे जोर से पंच करने से केबल पंच हो जाती है। और इस तरफ से हम इंसर्ट करेंगे तो पंच नीचे है, तो उसी एंगल में हम बैक साइड से यानी कि इधर से हम इसे देखिए जाके यहाँ स्टॉप हो गई। और जो पंच करेंगे तो देख पा रहे होंगे आप, एक जो टिप उसकी दिखाई दे रही थी जहाँ पंच उस जगह पहुँच गई है। तो आज के अनबॉक्सिंग में यही है। फीडर्स कंपनी की तरफ से आने वाली 675 रुपये में मुझे अमेजन से मिली है, जिसके अंदर हमें क्रिम्पिंग टूल, ये टेस्टर मिल जाती है। RJ45 RJ11 केबल टेस्टर है। क्रिम्प करने के बाद वो सही होती है या नहीं वो चेक करने के लिए। प्लस इसमें RJ45 कनेक्टर्स है। ये हमारे पास कुल 100 पीस में, तो ये 3 चीज़ मिल जाती है। प्लस ये पंचिंग टूल है को हम करेंगे 8 केबल के बराबर में रख के पंच करके कट कर देंगे। तो चलिए अब देखते हैं इसका के यूज़ कहाँ आएगी, हम चेक करते हैं। इसे रखते हैं साइड में, रखते हैं। अब केबल को हम बनाने की कोशिश करते हैं। एक हमारे पास कैट 6 केबल को, पुरानी कोई केबल है, उसे मैंने अरेंज किया है वीडियो बनाने के लिए, ताकि आपको मैं दिखा सकूं किस तरह आपको करना। केबल कट होने के लिए इधर चाकू लगी है। इस केबल को कट करने के लिए यहाँ पे दी हुई है ब्लेड। इस ब्लेड के जरिए हम इसे कट कर लेते हैं। ये थोड़ी दूर करता हूँ केबल से। ये देखिए केबल कट हो गई बिल्कुल एक लेवल में। तो इसे रखते हैं साइड में। अब हम इस केबल को 2 साइड RJ45 लगा के देखेंगे। केबल लेनी है 2 इंच जैसी ले लेंगे। कट लगा के, कटा मेरी थोड़ी पुरानी हो चुकी है इसलिए मैं ऐसे कर रहा हूँ, नहीं होने से प्रॉब्लम नहीं थी। अब इसको फोर्स देखिए हमने एक साइड कर दिया। अब दूसरी साइड भी कट करता हूँ। देखिए दोनों हो गई। अब केबल के अंदर देखिए 1 2 3 4, ये 4 पेयर में केबल है। पेयर मतलब एक में 2 है, तो टोटल 8 केबल है इसमें, प्लस एक्स्ट्रा। इसे हम कट कर देंगे। कट करने के लिए इसका भी सहारा ले सकते हैं। इसे हम कटर मशीन का भी यूज़ करके इसे कट कर सकते हैं। देखिए हमने इसे कट कर दिया। ठीक है दोस्तों, क्लियर कट कर दिया। अब इस साइड को भी सेम करते हैं। 4 पे वायर को साइड करते हैं और इसको कट कर देंगे। कट करने के लिए इसी को यूज़ करते हैं, क्योंकि नहीं आई है तो इसके ब्लेड बढ़िया है, तो इससे बढ़िया कटिंग हो जाएगी। देखिए दोस्तों कट हो गई। अब हमारे पास 8 पेयर केबल इधर है, 4 पेयर यानी कि 8 केबल। इस एंड में 8 के पेयर केबल है और इस एंड में भी हमारी 8 केबल है। तो हमें अब इसे ही किस तरह हम पंच करेंगे वही देखना। चलिए इस तार को 8 के 8 वायर को हम अलग कर लेते हैं। ये 2 आ गए। अब इन पेयर को अलग करेंगे, उसके लिए हाथ से हम इन्हें सीधी कर देनी है। प्रेशर से सीधा सीधा टानेंगे, स्ट्रेट में ले आना है। बिल्कुल एक इस तरह कर लेंगे हम। उसके बाद में आप वीडियो को ध्यान से देखिए
इसके बाद मैं इसको कलर कोडिंग कैसे करनी है, कलर कोडिंग भी बताऊंगा। उस कलर कोडिंग को आप नोट करके रख सकते हैं, फ्यूचर में काम आएगी। जो यूनिवर्सल कलर कोडिंग है मैं आपको बता दूंगा वीडियो में। अच्छा, इस तरह हम सारे केबल को सीधी कर देंगे। तो इसमें देखिए, इसमें कौन कौन पेयर है, ब्लू, ब्राउन, ऑरेंज, ग्रीन। अब ग्रीन है तो ग्रीन कंप्लीट ग्रीन है, वाइट ग्रीन है। तो ऑरेंज है तो ऑरेंज है और वाइट ऑरेंज है। सिमिलरली वाइट ब्लू ब्लू, फिर वाइट ब्लू ब्राउन। तो दो कलर हैं, एक कंप्लीट ब्राउन तो एक वाइट ब्राउन है। ठीक है, तो इस तरह हमारी एक केबल कट करके मैंने इसे रेडी कर दिया। अब इसको कोडिंग में करके इसको एक लेवल में लाएंगे। ऑरेंज वाइट ऑरेंज, फिर ग्रीन लिया हमने, वाइट ग्रीन, फिर ब्लू, उसके बाद ब्लू वाइट, ब्लू वाइट के बाद ग्रीन, फिर हमें लेनी थी वाइट ब्राउन और लास्ट में ब्राउन, वाइट ब्राउन और ब्राउन। इसको बिल्कुल ध्यान में रखना है आपको, इस कलर कोडिंग को। देखिए दोस्तों, ये हमने ले लिया। अब देखिए कैसे हमने लिया, हमने लिया, ध्यान से देखिए, ऑरेंज वाइट, ऑरेंज, ग्रीन वाइट, ब्लू, ब्लू वाइट, ग्रीन, वाइट ब्राउन एंड फाइनली ब्राउन। अब हमें इसे एक लेवल में कट कर लेनी है। इससे अप्रोक्स आइडिया देखिए, हमें इसको थोड़ी सी इन हो जानी है, तो यहाँ तक रख के कट करेंगे। तो हमारे पास यहाँ मार्किंग तक आ रही है, तो सपोज़ करिए हम यहाँ तक कट कर देंगे। तो इस केबल को लेते हैं हम, 1 इंच जैसा रख के हम बाकी को कट कर देते हैं और अब प्रेस करते हैं। देखिए कट कर दिया, थोड़ा हमें बिल्कुल एक सीक्वेंस में कट हो गई। अगेन चेक कर लेते हैं कलर क्या बताया था मैंने, ऑरेंज वाइट ऑरेंज, ग्रीन वाइट, ब्लू, ब्लू वाइट, ग्रीन, वाइट ब्राउन एंड ब्राउन। अब ये RJ45 केबल है, आपको इस पोजीशन में घुसानी है, ध्यान देना है। देखिए जो मैंने पिछले कर रखी थी ऑरेंज बिल्कुल राइट से, ये ऑरेंज वाली है, इसको इस पोजीशन में आपको घुसानी है। देखिए वो 8 की 8 वायर थी, अपने पोजीशन में घुस चुकी है। प्रेस कर देना ताकि एंड पॉइंट पे आ जाए, नज़र आ रही है, एंड पॉइंट पे चले आई है। अब ये आपकी क्रिम्प करने के लिए रेडी है, इस मशीन को यूज़ करने के लिए। मशीन को यूज़ करने के लिए मैंने बताया आपको इस साइड से घुसानी है, इधर पंच जाए तो इस साइड से घुसानी रहेगी, तो आप इधर से घुसाएंगे। और फुल घुसा देने के बाद ये देखिए एंड में आ गई। अब इसे आपको पंच कर देना है। ठीक है, करते हैं पंच। देखिए एक साउंड आ गई, यहाँ से पंच हो गया। ठीक है दोस्तों, अब देखिए हमारे पास कोई केबल एक्स्ट्रा बाहर नहीं है, बिल्कुल ये अंदर भी हो गई। बहुत लोग करते हैं, जैसे इसमें आप देख पा रहे हो ये बाहर साइड है, तो ये गलत हो रखी है। इसको अब सिमिलरली जैसा हमने इस तरफ किया है, सेम इस तरफ कर देंगे। वायर को अलग करेंगे तो थोड़ी तेज़ी में करते हैं। अब चेक किस तरह करते हैं वो देखते हैं। अब ये सपोज 2 एंड में रहती है,
हमें हमेशा बिल्कुल पास पास में नहीं मिली, तो एक एंड में वायर का इसको लगा देनी है। चलिए ये लॉक हो गई। अब दूसरा एंड हम टेलीफोन वाली लैन वाली है तो लैन में कर देंगे। दोनों साइड की जो लैन में है लैन में लगा देंगे हम। इधर ये लग गई। अब इसको ऑन करते हैं। तो देखिए दोनों लाइट सिमिलर जलनी चाहिए। मैं ऑन करता हूँ फिर बताता हूँ आपको। देखिए दोनों लाइट को देखिए 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 है। तो लाइन टेस्ट करते हैं कि ये टेस्ट हो जाएगी। ये मशीन गलत है, अगर मशीन सही होने से, मेरे पास जो दूसरी मशीन अभी ख़राब हो रखी है इसलिए मैंने इसे मंगाया था, बट ये भी सही नहीं है। बट ये केबल सही हुई है। 1 जलने से इसमें भी 1 जलती, लेकिन अगर सही केबल होने से 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 कंटिन्यू में जलती है। 1 एट द सेम टाइम इसमें भी 1, इसमें भी 1 2 3 4 5 6 7 8 इस तरह आती है कनेक्शन। तब हम समझ पाते हैं कनेक्शन सही है। तो सर इसको तो मैं अब रिप्लेसमेंट के लिए दोबारा दूंगा। और बाकी वीडियो में इतना ही। दोस्तों अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें। तो देखा दोस्तों लैन केबल को कितनी आसानी से हम बना सकते हैं। कोडिंग मैंने बताई है, यूनिवर्सल कलर कोडिंग है। सारे जगह आपको यही कलर कोडिंग मिलेगी। इस कलर कोडिंग को आप ज़रूर से ज़रूर नोट करके रख ले। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आप लोग का वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।